ये जो है ये मैंने आज अमेज़ॉन से मंगाया है, देख सकते हैं। ये फिलिप्स का हेयर ड्रायर है, इसका मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। देख सकते हैं ये 1600 वाट का ये मुझे पड़ा है, आप देख सकते हैं 1299 दिख रहा हुआ है। अब मैं आपको इसे खोल के दिखाने वाला हूँ। ये फिलिप्स का ये रखने के लिए इसका ये लोगो लगा हुआ है और ठीक है। और ये इसका वारंटी कार्ड और कुछ बताया हुआ जो भी, और ये मतलब इसके बारे में बताया हुआ सारा कुछ। ये सब हमारे काम की चीज़ नहीं है। अब मैं आपके सामने ड्रायर दिखाना चाहूँगा। ड्रायर देख सकते हैं, ये वायर भी सही है, अच्छा वायर है। आप देख सकते 3 अब दिया गया फेज। अब मैं इसे आपको चला के दिखाऊंगा, बताता हूँ फिर कैसा है इसका। अब मैं आपको चला के दिखाने वाला हूँ। ये मैंने फर्स्ट, ये नॉर्मल है, सीधा रखो नॉर्मल है। अब मैं सेकेंड, ये थोड़ा सा गर्म है। मैं लास्ट नंबर का ऑन करूँगा। हाँ, ये बहुत ज़्यादा गर्म है, देख सकते हैं। और एक यहाँ पे एक खास चीज़ दी हुई है। अब जहाँ पे ये 220 से 400 वोल्ट से 110 से 127 वोल्ट से 220 से 240 वोल्ट तक कर सकते हैं। ये इसे आप किसी कॉइन से या किसी भी चीज़ से आप इसे घुमा सकते हैं। बस यही था फिलिप्स का 1600 वाट का हेयर ड्रायर। प्लीज़ बताइएगा मेरा अनबॉक्सिंग वीडियो कैसा लगा आप सबको। थैंक यू।